जी हाँ गाइस, अभी हम लोग जा रहे हैं FRI जो फॉरेस्ट इंस्टीट्यूट है, म्यूजियम, वहीं अभी हम लोग जा रहे हैं गाइस। आपको हम व्यू दिखा रहे हैं ये। But it's the best way to go. Come on. And I feel alright. I see you and I going together to another dimension. We can. जी गाइस, अभी आप देख रहे हैं ये अंदर का बेहतरीन व्यू है जो हम आपको दिखा रहे हैं। FRI यहीं पे वो शूटिंग हुई थी स्टूडेंट ऑफ द ईयर का, और भी 1-2-3 मूवी ऐसे हैं जिसकी शूटिंग यहाँ पे हुई है। सोचे कि चलते हैं आज यहीं थोड़ा सा घूमते हैं, बच्चे भी घूम लेंगे। बहुत ही खूबसूरत है ये व्यू, भी खूबसूरत व्यू है। देख ही रहे हैं खूबसूरत व्यू, पूरा ही नज़ारे हैं बेहतरीन तरीके का। ये देखिए भाई सारे ही बैठे हुए हैं।